तो आज हम अपना एसर एस्पायर 7 का रैम अपग्रेड करने वाले हैं, जिसको मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर कर लिया है। एक क्रूशियल का है। अभी हम आपको दिखाते हैं कैसे अपग्रेड होता है। तो हम इसको जल्दी से ओपन कर लेते हैं। फिर आप ये मैंने एक स्क्रू ड्राइवर भी मंगा लिया इसके लिए, क्योंकि मेरे पास था नहीं। अभी देखते कौन सा इसके लिए सूटेबल होगा। ये तो जल्दी से इसको ओपन कर लेते हैं। मैं आपको ओपन करके फिर दिखाता हूँ। तो अभी हमने सारा ओपन कर लिया है। अभी इसको खोलते हैं। इसके लिए कोई ये बहुत ज़्यादा थोड़ा हार्ड होगा ओपन करना, क्योंकि ऐसा मैंने कभी किया नहीं है। तो देखते हैं कैसे होता है। इसे भी थोड़ा ओपन तो नहीं हो पा रहा, और देखते हैं कोई और। अभी आपको ओपन करके पूरा दिखाते हैं। तो मैंने इसे अभी ओपन कर लिया है। अब हम इसका रैम अपग्रेड करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं, ये हमारे पहले से जो लगी हुई SSD है वो है SSD रैम, और ये सब कूलिंग फ़ैन वगैरह। आपको अगर कभी फ्यूचर में करना होगा तो ये बैटरी है, बैटरी का सोर्स है, और ये स्पीकर लगे हुए हैं। थोड़ा डस्ट हो गया, मैं इसकी सफाई कर लेता हूँ। और फिर ये सारा कुछ, ये वाईफाई का कार्ड है, मोडेम, दोनों कूलिंग फैंस हैं कॉपर का। और ये सब आप देख सकते हैं डिटेल में क्या कुछ है। तो अभी मैं इसे थोड़ा साफ सफाई करता हूँ। मैं थोड़ा इसकी सफाई कर लेता हूँ। आप इसे सफाई कर सकते हैं, लेकिन कभी ध्यान रखें, कभी भी हॉट एयर से नहीं करें, नहीं तो पूरा डैमेज हो सकता है। आप देख सकते हैं कितना तेज घूम रहा है। ये गेमिंग लैपटॉप है, सो एक बड़ी सी बैटरी दी हुई है, स्पीकर्स, लेकिन बैटरी बैकअप उतना भी अच्छा नहीं होता। बट नॉर्मल यूजेज में 5 to 6 आवर्स हो जाते हैं। अगर आप इंटेंस गेमिंग करोगे तो इसकी बैटरी अराउंड 1.5 आवर चलती है। ओके, फिर मैं अभी इसका रैम अपग्रेड करता हूँ। मैंने क्रूशियल का लिया हुआ है रैम। वैसे ये 26 का है CL19,
ये आप ज़रूर देख कर लें, अगर डिफरेंट होगा तो काम नहीं करेगा इसमें, क्योंकि ये भी सेम है। कभी भी टच करने से पहले अपने आप को मेटल से हाथों को टच कर लें, नहीं तो इलेक्ट्रिक चार्ज सारा उधर ट्रांसफ़र हो जाता है, नहीं तो डैमेज होने का ये रहता है रिस्क। इसको लगाना बिल्कुल ही आसान है। इसे बस आपको ये एक लॉक देखना है यहाँ पे जो कि दिखाई देता है, इसे 45 डिग्री के एंगल पे डालना है और पूरा, और जस्ट क्लिक कर देना है। क्लिक की आवाज़ आएगी और आपका रैम लग गया। सो अभी हमें इसे कुछ नहीं करना है, ये दोनों हो चुका है। अभी हम इसे ऑन करके दिखाते हैं। अभी अपग्रेड हो चुका है, तो मैं इसे लीड को बंद करके चेक करता हूँ हमारा काम कर रहा है या नहीं पीसी। अभी मैं पूरी तरह इसे लॉक नहीं करूँगा, उसमें अभी चेक कर रहा हूँ हमारा बूटिंग हो रहा है या नहीं। थोड़ा अभी टाइम तो लगेगा, अभी स्टार्ट हुआ है ना। वैसे यूजुअली ये 7 सेकंड में स्टार्ट हो जाता है। अभी हमारा स्टार्ट हो चुका है। अभी हम इसका देखेंगे कि रैम शो कर रहा है या नहीं। मैं टास्क मैनेजर में जाता हूँ और फिर चेक करता हूँ दिखा रहा है या फिर नहीं। तो आप देख सकते हैं हमारा रैम अपग्रेड हो चुका है। यहाँ पे 16 GB दिखा रहा है और सक्सेसफुली ये सारा डेटा 13 GB अवेलेबल, 10 GB, 3 GB न्यूज़। सो अभी मैं इसका, अगर आपको और भी कुछ जानकारी चाहिए होगा इस लैपटॉप के बारे में तो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट में, और हम आपका सारा आंसर देंगे। तो अभी मैं इसको चेक करूँगा कैसा वर्क कर रहा है, फिर उसके बाद रिव्यू वीडियोस बनाऊँगा।